Good morning, dear students. How are you all? I hope you all are fit and fine. Today we will do our bookwork hands-on English C. Open your book at page number 58. Today we will do the short oo and long oo sound. When O are found together, they produce two sounds, long oo and short oo. Oo moon or oo good, small sound. This is wool, wool. Food, food. बच्चे आपने इसकी ट्रेसिंग करनी है इसको रीड करके. ओके. राहुल wants to cross the river by jumping on the stones. He should jump one by one only on the oo words. Show the way by coloring the oo words. राहुल ने अपने घर जाना है और ये स्टोन्स हैं, उसने जंप करते हुए जाना है, लेकिन जंप सिर्फ वो उन्हीं स्टोन्स पे करेगा जिन की जो साउंड है ऊ आएगी. ऊ देखो, दिस इज पूल, पूल. इसको आपने कलरिंग करनी है, ठीक है. फिर है मून, इसको भी आपने कलरिंग करनी है. स्पून, इसको भी आप कलर करोगे. लू, इसको भी कलर करोगे. रूम, इसको भी कलर करोगे. कूल, इसको भी कलर करोगे. तो जो राहुल है इन स्टोन्स पे जंप करता हुआ अपने घर पहुंच जाएगा. आगे है पेज नंबर 59. कलर ऑल द शॉर्ट वाउल साउंड ऊ वर्ड्स विद रेड क्रेयॉन्स. आपने पहले इनको रीड करना है, ठीक है. जिनकी साउंड शॉर्ट आएगी, जिनके ऊ, उन पे आपने रेड कलर करना है. जिनकी साउंड लॉन्ग आएगी उन पे आपने ब्लू कलर करना है. पहले हम करते हैं शॉर्ट वाउल साउंड लेते हैं, ठीक है. उसमें आपने रेड कलर करना है. दिस इज़ रूम, दिस इज़ लॉन्ग साउंड, ठीक है. इस पे आप करोगे ब्लू कलर. कुक, इस पे रेड कलर. बुक, रेड कलर. फूड, ये लॉन्ग साउंड है, इस पे ब्लू कलर. गुड, ये स्मॉल साउंड है, इस पे रेड कलर. फुट, ये भी स्मॉल साउंड है, इस पे भी रेड कलर. लुक, ये भी स्मॉल साउंड है, इस पे भी रेड कलर. बूट, ये लॉन्ग साउंड है, इस पे ब्लू कलर. सूट, इसकी भी लॉन्ग साउंड है, ब्लू कलर. फूल, इसकी भी लॉन्ग साउंड है, ब्लू कलर. हुक, इसकी साउंड शॉर्ट आ रही है, इस पे रेड कलर करेंगे. वूल, इस पे इसकी साउंड लॉन्ग आ रही है, इस पे ब्लू कलर. मून, इसकी भी साउंड लॉन्ग आ रही है, इस पे भी ब्लू कलर. लूम, इसकी भी साउंड लॉन्ग आ रही है, इस पे भी ब्लू कलर करेंगे. कूल, इसकी भी साउंड लॉन्ग है, इस पे भी ब्लू कलर करेंगे. वुड, इसकी साउंड शॉर्ट आ रही है, इस पे रेड कलर करेंगे. स्पून, इसकी भी साउंड लॉन्ग आ रही है, इस पे ब्लू कलर. जू, इस पे भी ब्लू कलर. सून, इसकी भी साउंड लॉन्ग है, तो इस पे भी हम ब्लू कलर करेंगे. ओके बच्चे.